पहुंच गए। अरे ऊपर देखना, जय बब्बा की। 12 लाख देख लो वो लिखा है। मैं नहीं जा रहा, लेकिन फोटो खिंचवाने बहुत कीच है भाई, बहुत कीचड़ है। फोटो कैसे खिंचवाएंगे वहां जाके? लेकिन बाइक बंद नहीं करनी, 5 मिनट अगर खड़ी नहीं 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 भाई, बाइक नहीं बंद करनी। अरे हम जा रहे हैं, बाय। हमने वीडियो बना ली, वीडियो तो बना ली, बंद की ना। तो वीडियो पूरी बन रही है भाई। हेलो भैया, कैसे हो? हम जा रहे हैं भाई। हमको थैंक यू बोलो, कांग्रेचुलेशन दो हमको। ओ भाई, भाई एक बनवत करियो, हाँ इधर लगा ले और एक एक फोटो करा लेते हैं। करा ले भाई, करा ले, करो करा ले भाई, करा ले। बनवत करियो इधर। 12 लाख चल रहे हैं वापस, बता। नहीं नहीं, तेरी तेरी लाच लाई है मैं जो बोल देगे साला। 12 लाच लगा, बर्फ में दवा पड़ा था। नहीं जाना भाई वहां पे, मेरे पास जूते भी ऐसे नहीं है। नहीं नहीं सकते है। अबे फोन तो दे दे। अरे फोन तो दे भाई, बंद हो गई अपने आप हुई है, बंद हो गई यार। सारे बाद में चालू नहीं हो गया, अभी 11 में जो भी है। गौरव खुद ले ले भाई, थोड़ा सा सांस लेने में दिक्कत हो रही, जल्दी चल। देना तो खड़ा हो, मैं ऐसे क्लिक कर लूंगा ना उल्टे हाथ से। अरे भाई इधर खड़ा हो जाए, इतने में तो ले लूंगा। तो बंद हो गई, बंद हो गई। अरे यार, चौक खींचियो। गौरव जल्दी कर भाई, अब नहीं आ रही सांस। अरे भाई चौक कहाँ है इसकी? कब मारूं? अबे भाई यार, चौक खींचो, चौक खींच। खींच दी। स्टार्ट कर। हाँ अरे यार बात क्यों आ रही हो गई, चल चल जल्दी बैठ, जल्दी बैठ। चौक बंद कर दी। हाँ होगी होगी, थैंक यू भैया। भाई मैं हाँ भैया अच्छे से। जय श्री राम भाई, जय श्री राम। अब भैया को नीचे उतार दो फटाफट, बस। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई। अब कितने 1000 फीट पे दिए? 18 नहीं, 18 पे तो खाड़ दूंगा। चल डिसेंट आ गया, 17,840। 17,840, 17,840 भाई। निकालना बीच में से पड़ेगा, कोने से नहीं निकालूंगा। अबे बंदी हो गई यार ये बहन। अबे भाई मैं के पहले गियर पे हूँ यार, मेरी कोई गलती थोड़ी है।